हे टेक्नीशियंस, आज आपके लिए एक वीडियो लाए जो कि बटन के ऊपर है। जब बटन ख़राब हो जाए तो हम अक्सर जो है चेंज कर देते हैं, तो बटन चेंज करने की ज़रूरत नहीं है। जब इस तरीके के बटन्स हो तो जो है अंदर की प्लास्टिक को जो आराम से ब्लेड से काट के जो है ऊपर और नीचे की बॉडी को अच्छे से स्क्रैच करना, जैसे कि मैं कर रहा हूँ। अगर इस तरीके से स्केच करोगे तो जब जो नया बटन होता है वैसा ही बटन हो जाएगा, एकदम साफ़ सुथरा, और जो है आपको नया बटन लगाने की ज़रूरत नहीं। ऐसे ही वीडियोस को मेरे देखने के लिए लाइक करें, फॉलो करें, सब्सक्राइब करें, और थैंक्स फॉर वॉचिंग।